The new fridge is operational. अभी इसको ऑन किया है और इसको जब फिल करेंगे इंशाल्लाह तो किचन की फ्रिज की ऑर्गेनाइजेशन भी आप सबके साथ शेयर करूंगी इंशाल्लाह. Let's see how it's cold. It's not cold yet. अभी ऑन किया है ना. What is this? They give us new things. Yes, the fridge contains new What is egg this, Mama? trays. Egg What is tray. that? ये है जी TABT टर्बो. अब आई डोंट नो कि इसका क्या फंक्शन है. हम इसका मैनुअल पढ़ेंगे ना तो फिर उसमें से हम इसका ये टेम्परेचर का है मेरा ख्याल है. देखो कूलिंग अच्छी खासी इधर आ रही है मेरी तरफ. इधर पीछे से कूलिंग आती है. अल्हम्दुलिल्लाह. दिस इज स्लाइडिंग ट्रे. लेकिन अभी इधर ये टेप लगी हुई है वो थोड़ी देर में उतारती हूँ. वो भी रिकॉर्ड करूँगी. ये Yahoo! Look, we got a new thingy. नहीं अभी नहीं उतारना. Look. अब्दुल्ला जी We got one thing. We got one thing to grow, guys. you're looking so cute my baby. And These are egg trays. 2 egg trays. and we got Ice cube trays. Yay! This is box. उधर मामा अपना मेकअप का सामान रखेंगी. oh my gosh. Yes. खोलते कैसे हैं? Like this. और इसको आप लोगों ने ओपन नहीं करना. ओके ये सिर्फ मामा का है.